दुनिया के लगभग सभी महत्वपूर्ण कवियों ने माँ को केंद्र में रखकर कभी न कभी कोई न कोई कविता अवश्य लिखी है। माँ को समर्पित इस काव्य पाठ श्रृंखला में मैं कुछ नए कुछ पुराने कवियों की माँ को अर्पित कविताओं का पाठ करूंगा। इस क्रम में आज प्रस्तुत है हिंदी की सुपरिचित कवित्री प्रेमवदा अवस्थी की कविता। उनकी कविता का शीर्षक है माँ तुम सब कुछ कैसे जान लेती हो। माँ तुम सब कुछ कैसे जान लेती हो, परछाइयों तक के गम पहचान लेती हो। माँ तुम सब कुछ कैसे जान लेती हो। माँ तुम सब कुछ कैसे जान लेती हो, परछाइयों तक के गम पहचान लेती हो। हथेलियां सुखाती हैं जब भी तप कर किस्मत की नम लकड़ियां। हथेलियां सुखाती हैं जब भी तप कर किस्मत की नम लकड़ियां। हवाओं में खुलकर पलकों पर आई सारी नमी एक फूंक में छान देती हो। माँ तुम सब कुछ कैसे जान लेती हो। ठिठुराते दर्द लिपटे जब जब भी करवटों, ठिठुराते दर्द लिपटे जब जब भी करवटों। सहलाते हाथ रखकर जीवन की सलवटों। आंखों को स्वप्न के मधुर उन्वान देती हो। ठुठुराते दर्द लिपटे जब जब भी करवटों, सहलाते हाथ रखकर जीवन की सिलवटों। आंखों को स्वप्न के मधुर उन्वान देती हो। बोलो ये चमत्कार कैसे तुम अंजाम देती हो। माँ तुम सब कुछ कैसे जान लेती हो, परछाइयों तक के गम पहचान लेती हो। अधहन सी उफन पड़ी बेकल जिंदगी, अधहन सी उफन पड़ी बेकल जिंदगी। कांधे पर हौसला रख हर आंच थमा दी। अधहन सी उफन पड़ी बेकल जिंदगी, कांधे पर हौसला रख हर आंच थमा दी। थके हारे मन को सीने से लगाकर आंचल की कोर चुपके हर दर्द बांध लेती हो। अधहन सी उफन पड़ी बेकल जिंदगी, कांधे पे हौसला रख हर आंच थमा दी। थके हारे मन को सीने से लगाकर आंचल की कोर चुपके हर दर्द बांध लेती हो। माँ तुम कैसे सब कुछ जान लेती हो। जीवन के ढंग बदले एक तुम नहीं बदली। जीवन के ढंग बदले एक तुम नहीं बदली। कर्तव्य सबसे आगे, अधिकार बस यही। जीवन के ढंग बदले एक तुम नहीं बदली। कर्तव्य सबसे आगे, अधिकार बस यही। हर मोड़ पर नित नित नई पहचान देती हो। जन्म देती हो मगर कितने जीवन दान देती हो। जीवन के ढंग बदले एक तुम नहीं बदली। कर्तव्य सबसे आगे, अधिकार बस यही। हर मोड़ पर नित नित नई पहचान देती हो। जन्म देती हो मगर कितने जीवन दान देती हो। माँ माँ तुम सब कुछ कैसे जान लेती हो, परछाइयों तक के गम पहचान लेती हो। उलझन पड़ी गुत्थों को उंगली से है संवारा। उलझन पड़ी गुत्थों को उंगली से है संवारा। कमतर हुए जहां हम दृढ़ बन गई सहारा। बस एक गुहार से ये धरती थाम लेती हो। उलझन पड़ी गुत्थों को उंगली से है संवारा। कमतर हुए जहां हम दृढ़ बन गई सहारा।
बस एक गुहार से ये धरती थाम लेती हो, काले सफ़ेद बालों में आकाश बांध लेती हो, काले सफ़ेद बालों में आकाश बांध लेती हो। माँ, तुम सब कुछ कैसे जान लेती हो, परछाइयों तक के गम पहचान लेती हो। माँ, तुम सब कुछ ये कैसे जान लेती हो। माँ, तुम सब कुछ ये कैसे जान लेती हो। और अब सुनिए प्रेमवदा अवस्थी की एक और कविता। कविता का शीर्षक है तुम्हें बहुत सहेज कर रखा है। रखी मेरी किताबों में एक वो भी किताब है। रखी मेरी कुछ किताबों में एक वो भी किताब है, जिस पे लिखा मेरा नाम तुम्हारे नाम के बाद है। रखी मेरी कुछ किताबों में एक वो भी किताब है, जिस पे लिखा मेरा नाम तुम्हारे नाम के बाद है। माँ, मुझे वो सब याद है, क्या तुम्हें अब भी याद है। ये बातें सुन आंखों में फिर एक कहानी घूम जाएगी, पराई हो गई सी तुम्हारी बिटिया बहुत याद आएगी। रखी मेरी कुछ किताबों में एक वो भी किताब है, जिस पे लिखा मेरा नाम तुम्हारे नाम के बाद है। माँ, मुझे वो सब याद है, क्या तुम्हें अब भी याद है। ये बातें सुन आंखों में फिर एक कहानी घूम जाएगी, पराई हो गई सी तुम्हारी बिटिया बहुत याद आएगी। नटखट चुलबुली हठीली बातें चमकीली हो जाएगी, मेरी आंखें तो नम है माँ, तुम्हारी तो झर ही जाएगी। नटखट चुलबुली हठीली बातें चमकीली हो जाएंगी, मेरी आंखें तो नम है माँ, तुम्हारी तो झर ही जाएंगी। बचपन पार करते ही जिसका बस एक ही सपना था, बचपन पार करते ही जिसका बस एक ही सपना था, उसे हर हाल में बस तुम जैसा ही दिखना बनना था। छोटी सी संदूक से वो लंबी सी साड़ी खींच लाती थी, सारे काम छुड़वा जिसे फिर तुमसे वो बंधवाती थी। छोटी सी संदूक से वो लंबी सी साड़ी खींच लाती थी, सारे काम छुड़वा जिसे फिर तुमसे वो बंधवाती थी। तुमसे सीखे हर पाठ जब भाई बहनों को पढ़ाती थी, याद होगा ना वो छोटी उम्र कैसा बड़प्पन जताती थी। याद होगा ना वो छोटी उम्र कैसा बड़प्पन जताती थी। गुड्डे गुड़िया के ब्याह की वो जो पहली दावत याद आएगी, आड़ी टेढ़ी कुछ रोटियां फिर से मन सौंधा कर जाएगी। गुड्डे गुड़िया के ब्याह की वो पहली दावत याद आएगी, आड़ी टेढ़ी कुछ रोटियां फिर से मन सौंधा कर जाएगी। भोजन से पहले ओ बावली हाथ मुँह तो जरा धो लो, सयानी हो रही है कपड़े अब ज़रा ठीक से पहनो। उम्र का कद और रीतियाँ फटे पाँवों की बिवाई हो, जानिए कैसे तुम्हारी ही जाई यकायक फिर पराई हो गई। नाना की लिखी एक वो किताब तुम्हें बड़ी अजीज़ थी, नाना की लिखी एक वो किताब तुम्हें बड़ी अजीज़ थी, पर मेरे लिए माँ वो तुमसे पढ़ी हुई बेशकीमती चीज़ थी। हट करके जिसे मैं तुमसे अपने साथ ले गई, हट करके जिसे मैं तुमसे अपने साथ ले आई थी, कितनी बार पढ़ी थी फिर बच्चों को पढ़ाई थी। प्रेम धर्म नीत सब कुछ वो तुम जैसा ही अपनाएगी, तुमसे सीखी हर बात अगली नस्ल तक पहुंचाएगी। तुम्हें याद करते अक्सर उंगलियां उस नाम पर फेर लेती हूँ, तुम्हें याद करते अक्सर उंगलियां उस नाम पर फेर लेती हूँ। कुछ एक पन्नों के वाक्य तो मैं आज अब भी टेर लेती हूँ। तुम बिल्कुल भी फिक्र मत करना माँ, उस किताब पर मैंने
मजबूत जिल्द चढ़वा रखा है। तुम बिल्कुल भी फिक्र मत करना माँ, उस किताब पर मैंने मजबूत जिल्द चढ़वा रखा है। उस किताब के एक एक पन्नों की तरह मैंने तुमको भी बहुत सहेज रखा है। उस किताब के एक एक पन्ने की तरह मैंने तुमको भी बहुत सहेज रखा है। मैंने तुमको भी बहुत सहेज रखा है। माँ को समर्पित काव्य पाठ श्रृंखला में अब आप सुनिए हिंदी के लोकप्रिय सशक्त कवि ध्रुव गुप्त की कविता। कविता का शीर्षक है तुम ही तो होती हो माँ, वो तुम ही तो होती हो। सहन के बूढ़े पीपल से घर के कुल देवता तक, पिछवाड़े की नीम से आंगन की तुलसी तक, पूजा के लिए सुबह सुबह चुने जाने वाले अड़हुल और कनेल के ताजा फूलों में, मंदिर की घंटियों और घरों से उठने वाली अबोध प्रार्थनाओं में, चूल्हे से निकलती भात और रोटियों की खुशबू में, सब्जियों की छौंक में, तुम ही होती हो ना मां, तुम ही होती हो। सहन के बूढ़े पीपल से घर के कुल देवता तक, पिछवाड़े की नीम से आंगन की तुलसी तक, पूजा के लिए सुबह सुबह चुने जाने वाले अड़हुल और कनेल के ताजा फूलों में, मंदिर की घंटियों और घरों से उठने वाली अबोध प्रार्थनाओं में, चूल्हे से निकलती भात और रोटियों की खुशबू में, सब्जियों की छौंक में, तुम ही होती हो ना मां। खिड़कियों पर बैठी गौरैया की मासूमियत में, गहन उदासी और दर्द में, बालों में फिरती पत्नी की उंगलियों में, बहन की चिंताओं में, बेटियों की झुड़कियों में, नन्ही पोती के दुलार में, किसी भी संकट के आगे बढ़े दोस्त के आत्मीय हाथों में, हर बार महसूस होती है तुम्हारी ही ममता की ऊष्मा। हर बार महसूस होती है तुम्हारी ही ममता की ऊष्मा। खिड़की पर बैठी गौरैया की मासूमियत में, गहन उदासी और दर्द में, बालों में फिरती पत्नी की उंगलियों में, बहन की चिंताओं में, बेटियों की झुड़कियों में, नन्ही पोती के दुलार में, किसी भी संकट में आगे बढ़े दोस्त के आत्मीय हाथों में, हर बार महसूस होती है तुम्हारी ही ममता की ऊष्मा। झुलसाती गर्मी हो तो शीतल हवा के स्पर्श में, झुलसाती गर्मी हो तो शीतल हवा के स्पर्श में, सर्दियों में अलाव की आग में, मकई की रोटियों और सरसों और बथुआ के साग में, झुलसाती गर्मी हो तो शीतल हवा के स्पर्श में, सर्दियों में अलाव की आग में, मकई की रोटियों और सरसों और बथुआ के साग में, भूख के बाद की तृप्ति, भूख के बाद की तृप्ति में, संयोग से आई गहरी नींद में, आंखों की कम होती रोशनी में, तू ही तो दिखती है हर बार, तू ही तो दिखती है हर बार मां, तू ही तो दिखती है। इस पृथ्वी पर जहां कहीं भी घटता है प्रेम, इस पृथ्वी पर जहां कहीं भी घटता है प्रेम, अंतर के जिस कोने में भी झनकृत होती है करुणा, वहां वहां उठ खड़ी होती है मां। माएं कभी मरती नहीं। इस पृथ्वी पर जहां कहीं भी घटता है प्रेम, अंतर के जिस कोने में भी झनकृत होती है करुणा, वहां वहां उठ खड़ी होती है मां। माएं कभी मरती नहीं, माएं कभी मरती नहीं।
माँ को समर्पित काव्य पाठ श्रृंखला में अब आप सुनिए हिंदी और बांग्ला भाषा की लोकप्रिय सशक्त कवित्री दोलन राय की कविता। कविता का शीर्षक है माँ के बाद भी, माँ के साथ भी। बस माँ ही खाना खिला सकती है, माँ ही खाना बना सकती है। बस माँ ही खाना खिला सकती है, माँ ही खाना बना सकती है। जन्म का पहला दिवस, मृत्यु का अंतिम श्वास, भूख और प्यास। जन्म का पहला दिवस, मृत्यु की अंतिम श्वास, भूख और प्यास। मां सदा जुड़ी रही, मैंने जो जो सहा वो भी सही। मां सदा जुड़ी रही, मैंने जो जो सहा वो भी सही। परंतु सदा साथ रही, परंतु सदा साथ रही। छोटा था बड़ा हो गया, अपने पांव पे खड़ा हो गया। छोटा था बड़ा हो गया, अपने पांव पर खड़ा हो गया। सोचता हूं अब कौन भरोसे, किसके भरोसे। सोचता हूं अब कौन भरोसे, किसके भरोसे। मां खिलाती थी, गिनती कहां थी। 7 से 8 रोटियां खा लेता था। मां खिलाती थी, गिनती कहां थी। 7 से 8 रोटियां खा लेता था। फिर भी बोलती थी, तू आजकल खाता कहां है, क्या चाहिए तुझे, बताता कहां है। बहुत बड़ा हो गया है ना, बहुत बड़ा हो गया है ना। लिपट कर मां कहकर बुलाता कहां है, बहुत बड़ा हो गया है ना। लिपट कर मां कहकर बुलाता कहां है। देश विदेश घूमता है, मेरे कमरे में आता कहां है, बहुत बड़ा हो गया है ना। बहुत बड़ा हो गया है ना। लिपट कर मां कहकर बुलाता कहां है। देश विदेश घूमता है, मेरे कमरे में आता कहां है। क्या चाहिए तुझे, बताता कहां है। कुछ नहीं है मेरे पास, पर तुझे सब दे सकती हूं। कुछ नहीं है मेरे पास, पर तुझे सब दे सकती हूं। कोई जब तुझे न चाहे तब भी अपने कलीजे पे रख सकती हूं। मर भी गई तो लौटकर तेरे लिए 2 रोटी सेक सकती हूं। मर भी गई, मर भी गई तो लौटकर तेरे लिए 2 रोटी सेक सकती हूं। तू कहीं भी रहे, मैं इन 2 कमजोर आंखों से तुझे देख सकती हूं। तू कहीं भी रहे, तू कहीं भी रहे, मैं इन 2 कमजोर आंखों से तुझे देख सकती हूं। सुन, तनी रहेगी रीढ़ जब तक मां की बनी रोटियां खाएगा। सुन, तनी रहेगी रीढ़ जब तक मां की बनी रोटियां खाएगा। ये स्वाद, ये अथाह संवाद, ये अंतर्नाद, मां के बाद, मां के साथ, केवल मां के पास ही पाएगा। जब तक मां की बनी रोटियां खाएगा, ये स्वाद, ये अथाह संवाद, ये अंतर्नाद, मां के बाद, मां के साथ, केवल मां के पास ही पाएगा। जा, कहां जाना है तुझे, जा, कहां जाना है तुझे। तू मेरे साथ ही जाएगा, तू मेरे पास ही रहेगा। जा, कहां जाना है तुझे, तू मेरे साथ ही जाएगा, तू मेरे पास ही रहेगा। बस मां ही खाना खिला सकती है,
माँ ही खाना बना सकती है। ये अथाह संवाद, ये अंतर्नाद, माँ के बाद, माँ के साथ, केवल माँ के पास ही पाएगा, केवल माँ के पास ही पाएगा।